हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ प्रणव जैन। आज हम सीखेंगे एब्डोमिनल एग्जामिनेशन कैसे किया जाता है। सो बिफोर स्टार्टिंग द एग्जामिनेशन आपको सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन देना है पेशेंट को। उसके बाद पेशेंट की आइडेंटिटी कंफर्म करनी है। उसके बाद आपको बताना है पेशेंट को कि आप क्या प्रोसीजर करने वाले हो और फाइनली आपको पेशेंट का कंसेंट लेना है। हेलो, मेरा नाम डॉक्टर प्रणव जैन है। आपका नाम क्या है? गोपाल। मैं आज आपका एब्डोमेन का एग्जामिनेशन करूंगा। क्या आप कंफर्टेबल है? ओके। सबसे पहले एब्डोमेन एग्जामिनेशन के लिए हमें पेशेंट की पोजीशन देखनी है। जो हमारा पेशेंट है वो सुपाइन पोजीशन में होना चाहिए। एब्डोमेन मसल को रिलैक्स करने के लिए हमें थाइस को फ्लेक्स करना है और आर्म बाय द साइड ऑफ पेशेंट होनी चाहिए और एब्डोमेन एडिक्वेट एक्सपोज्ड होना चाहिए। जब हम किसी भी सिस्टम का एग्जामिनेशन करते हैं तो हमारा ऑर्डर क्या होता है? इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन एंड ऑस्कल्टेशन। लेकिन एब्डोमिनल एग्जामिनेशन में आपको ये याद रखना है, आपको पहले करना है इंस्पेक्शन, देन ऑस्कल्टेशन, देन पाल्पेशन एंड परकशन। यहाँ पर ऑस्कल्टेशन हमने पहले इसलिए किया है बिकॉज पाल्पेशन एंड परकशन से ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग चेंज हो जाती है एब्डोमिनल एग्जामिनेशन में। इंस्पेक्शन में सबसे पहले हम देखेंगे शेप ऑफ एब्डोमेन। एब्डोमेन हमारा फ्लैट हो सकता है, स्केफॉइड हो सकता है या फिर डिस्टेंडेड हो सकता है। फ्लैट एब्डोमेन में चेस्ट और एब्डोमेन सेम लेवल पे रहती है। जैसे हम अपने पेशेंट में देख सकते हैं, यहाँ पर चेस्ट और एब्डोमेन सेम लेवल पे है। स्केफॉइड एब्डोमेन में जो हमारा एब्डोमेन होता है वो चेस्ट से लोअर लेवल पे होता है और स्केफॉइड एब्डोमेन हमें या तो माल न्यूट्रिशन के केस में मिलता है या फिर ये नॉर्मली प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट इज डिस्टेंशन। देखिए, आपको जनरलाइज डिस्टेंशन मिल सकता है, मतलब पूरे एब्डोमेन का डिस्टेंशन मिल सकता है या फिर एक पर्टिकुलर प्लेस पर भी डिस्टेंशन मिल सकता है। जनरलाइज्ड एब्डोमिनल डिस्टेंशन हमें फ्लूइड के केस में मिलता है, फ्लैटस मतलब गैस हो अगर स्टमक या फिर इंटेस्टाइन में, फैट में मतलब ओबेसिटी में, फीटस मतलब प्रेगनेंसी में, फुल ब्लैडर के केस में, फेटल नियोप्लाज्म, इतना फेटल कि उसने पूरे एब्डोमेन में ग्रोथ कर ली है। एंड नेक्स्ट इज अगर इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो फीसिस की वजह से भी हमें जनरलाइज्ड एब्डोमेन डिस्टेंशन मिल सकता है। तो यहाँ पर आपको 7F याद रखने हैं ऑफ जनरलाइज्ड एब्डोमेन डिस्टेंशन। नेक्स्ट इज लोकलाइज्ड डिस्टेंशन। तो लोकलाइज्ड डिस्टेंशन हमें क्या इंडिकेट करता है? या तो ऑर्गेनोमेगैली हुई है या फिर कोई एक मास की ग्रोथ है। इंस्पेक्शन में शेप के बाद हमें देखना है स्किन ओवर एब्डोमेन। हमें स्किन में क्लिनिकल फाइंडिंग्स को देखना है, जैसे कि कोई डिस्कलरेशन तो नहीं है, किसी तरह का कोई स्कार तो नहीं है। जैसे हम इस पेशेंट में देख सकते हैं, यहाँ पर किसी भी तरह की कोई स्किन फाइंडिंग प्रेजेंट नहीं है। अगर आपको अम्बिलिकस के अराउंड या फिर फ्लैंक रीजन की स्किन में डिस्कलरेशन मिलती है तो वो हाईली सजेस्टिव होती है पैनक्रेटाइटिस के। अगर आपको एब्डोमेन की स्किन में इकाइमोसिस या फिर परप्यूरा मिलता है वो सजेस्ट करता है कोएगुलोपैथी। नेक्स्ट इज स्ट्राया एट्रोफिका और ग्रेविडरम। दीज आर वाइट और पिंक रिंकल्ड लीनियर मार्क्स जिनको हम स्ट्रेच मार्क्स भी बोलते हैं। तो स्ट्रेच मार्क्स कब मिलते हैं? या तो प्रेगनेंसी के केस में या फिर आपके एब्डोमेन का साइज रिसेंटली चेंज हुआ हो। नेक्स्ट इज पर्पल स्ट्राई। पर्पल स्ट्राई देखिए ये बिल्कुल किसकी तरह होंगे? स्ट्रेच मार्क्स की तरह होंगे, लेकिन ये पर्पल कलर के होंगे। तो पर्पल स्ट्राई क्या सजेस्ट करते हैं? कुशिंग सिंड्रोम। नेक्स्ट इज लीनिया नाइग्रा। तो आपको यहाँ पर मिड लाइन में एक पिगमेंटेड लाइन दिखेगी बिलो द अम्बिलिकस जो नॉर्मली हमें प्रेगनेंसी में मिलती है। अगर एब्डोमेन की स्किन पर साइनसिस प्रेजेंट हैं दैट सजेस्ट टीबी एंड क्रोहन्स डिजीज। अब स्किन में आपने स्कार मार्क्स भी देखने हैं। तो स्कार मार्क्स क्या इंडिकेट करते हैं? प्रीवियस सर्जरी। तो प्रीवियस सर्जरी में अपेंडिसेक्टमी हो सकता है, कोलेसिस्टेक्टमी हो सकता है या फिर सी सेक्शन हो सकता है। शेप, स्किन और स्कार्स को देखने के बाद हम देखेंगे अम्बिलिकस। जो हमारा अम्बिलिकस होता है वो नॉर्मली इन्वर्टेड होता है। जैसे हम पेशेंट में देख पा रहे हैं, जो अम्बिलिकस है वो इन्वर्टेड है। सो इन्वर्टेड अम्बिलिकस हमें नॉर्मली मिलता है। अगर अम्बिलिकस इवर्टेड है, जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, सो ये सजेस्ट करता है एसाइटिस। अगर आपको हर्निया मिल रहा है, जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, इट मीन्स जो हमारी एब्डोमिनल वॉल मसल्स हैं वो वीक हो चुके हैं। और अगर आपको अम्बिलिकस पे नोट दिखता है दैट सजेस्ट मेटास्टेसिस फ्रॉम GIT कैंसर्स।
नेक्स्ट हमें देखना है मूवमेंट ऑफ एब्डोमेन विद रेस्पिरेशन। नॉर्मली जो एब्डोमेन होता है वो जेंटली राइज करता है ड्यूरिंग इंस्पिरेशन और जेंटली फॉल करता है ड्यूरिंग एक्सपिरेशन। मूवमेंट ऑफ एब्डोमेन को देखने के लिए हम टॉप से नहीं देखेंगे, मूवमेंट को चेक करने के लिए हम देखेंगे लेटरली एट द लेवल ऑफ एब्डोमेन। तो यहाँ पर हम देखेंगे जो हमारी मूवमेंट हो रही है, इंस्पिरेशन पे जेंटल राइज हो रहा है और एक्सपिरेशन पे जेंटल फॉल हो रहा है। इंस्पेक्शन में लास्ट चीज जो हमें देखनी है वो है पेरिस्टेल्सिस। नॉर्मली पेरिस्टेल्सिस एब्सेंट होती है, जैसे आप हमारे पेशेंट में देख सकते हैं यहाँ पर किसी भी तरह की कोई पेरिस्टेल्टिक मूवमेंट प्रेजेंट नहीं है। बट अगर पाइलोरस का ऑब्स्ट्रक्शन है तो हमें पेरिस्टेल्सिस विजिबल होगी फ्रॉम लेफ्ट कोस्टल मार्जिन टू राइट। सिमिलरली अगर डिस्टल स्मॉल इंटेस्टाइन का ऑब्स्ट्रक्शन है तो हमें पेरिस्टेल्सिस विजिबल होगी फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, या फिर जो पेरिस्टेल्सिस होगी वो इरेगुलर होगी। सो वी हैव कंप्लीटेड इंस्पेक्शन। इसके बाद हम देखेंगे ऑस्कल्टेशन। आई अगेन रिमाइंड यू, हमारे एब्डोमिनल एग्जामिनेशन में इंस्पेक्शन के बाद ऑस्कल्टेशन होता है। यहाँ पर हम पाल्पेशन परकशन पहले इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि पाल्पेशन और परकशन से एब्डोमिनल एग्जामिनेशन में ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग चेंज हो जाती हैं। तो हम स्टेथोस्कोप से एब्डोमेन में क्या सुन सकते हैं? तो सबसे पहली चीज़ जो हम सुनेंगे वो है बावल साउंड्स। नॉर्मली जो बावल साउंड्स होती हैं वो 7 to 35 पर मिनट होती हैं, लेकिन ये बावल साउंड्स इंक्रीज कब होंगी? जब हमारा जीआईटी ज़्यादा एक्टिव होगा। तो हमारा जीआईटी ज़्यादा एक्टिव कब होगा? इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन के केस में वो फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा। डायरिया के केस में बहुत तेज़ कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं फास्ट, और लेग्जेटिव में भी फास्ट कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं। एब्डोमेन हमारा 4 क्वाड्रेंट्स में डिवाइडेड होता है। ट्रांस अम्बिलिकल प्लेन और मिडलाइन से राइट अपर क्वाड्रेंट, राइट लोअर क्वाड्रेंट, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट एंड लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट। तो हमें चारों क्वाड्रेंट्स में ऑस्कल्टेट करना होता है। यहाँ पर मुझे नॉर्मली बावल साउंड सुनाई दे रही है। अगर आपको बावल साउंड सुनाई नहीं देती है तो आपको 3 मिनट्स तक ऑस्कल्टेट करना है। इन केस अगर आपको 3 मिनट के बाद भी बावल साउंड सुनाई नहीं दे रही है तो आप बोल देंगे हमारी बावल साउंड्स एब्सेंट है। सो बावल साउंड सुनने के बाद वी विल लुक फॉर ब्रूट्स। व्हाट आर ब्रूट्स? ब्रूट्स क्या होते हैं? देखिए, जैसे हार्ट के जो वैल्व होते हैं उनमें क्या होता है? स्टेनोसिस हो जाता है तो हमें एक मरमर साउंड सुनाई देती है। सिमिलरली एब्डोमेन में क्या है? डिफरेंट आर्टरी है, रीनल आर्टरी है, एब्डोमिनल एओर्टा है, इलियक आर्टरी है, हिपैटिक आर्टरी है। अगर यहाँ पर क्या हो जाता है? स्टेनोसिस हो जाता है, या फिर ये जो ब्लड वेसल है ये पार्शियली ऑक्लूड हो जाती हैं, तो हमें एक ऑडिबल वेस्कुलर साउंड सुनाई देगी जो बिल्कुल हार्ट के मरमर की तरह होगी। ब्रूट्स आर बेस्ट हर्ड फ्रॉम द बेल ऑफ द डायफ्राम। रीनल आर्टरी ब्रूट को सुनने के लिए आपको अम्बिलिकस से 2.5 सेंटीमीटर अबव एंड लेटरली जाना है, एंड आप दोनों साइड सुनेंगे। एओर्टिक आर्टरी ब्रूट को सुनने के लिए आपको एपिगैस्ट्रिक रीजन में ऑस्कल्टेट करना है। इलियक आर्टरी के ब्रूट को ऑस्कल्टेट करने के लिए आपको अम्बिलिकस से 2.5 सेंटीमीटर लोअर एंड लेटरली जाना है। Similarly on other side, and hepatic brute को hepatic region में auscultate करना है। After brutes, we have to listen for hepatic friction rub and splenic friction rub. Hepatic friction rub क्या होता है? ये एक स्क्रैची साउंड होती है जो हमें लिवर पे मिलती है ऑन ऑस्कल्टेशन। और स्प्लिनिक रब क्या होता है? ये भी एक कोर्स स्क्रैचिंग साउंड होती है जो इंस्पिरेशन से कोइंसाइड करती है। और स्प्लिनिक रब कहाँ मिलेगी? जहाँ पर स्प्लीन प्रेजेंट होता है। तो स्प्लीन हमारा एक्सिलरी, मिड एक्सिलरी एरिया में होता है, ओवर लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट। हिपैटिक फ्रिक्शन रब हमें मिलेगा इन केस ऑफ हिपैटोसेल्युलर कार्सिनोमा,
पोस्ट लीवर बायोप्सी या फिर लिवर इन्फार्क्ट्स के केस में। और स्प्लेनिक रब हमें मिलेगा इन केस ऑफ सिकल सेल एनीमिया, क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया एंड पोस्ट स्प्लेनिक पंक्चर के केस में। फ्रिक्शन रब को सुनने के लिए आपको पेशेंट से 3 टाइम्स माउथ ब्रीदिंग करने के लिए बोलना है। हिपैटिक फ्रिक्शन रब को सुनने के लिए आपको 6th और 12th इंटरकॉस्टल स्पेस के बीच में ऑस्कल्टेट करना है। सिमिलरली स्प्लेनिक फ्रिक्शन रब को सुनने के लिए आपको 6th और 8th इंटरकॉस्टल स्पेस के बीच में ऑस्कल्टेट करना है इन द मिड एक्सिलरी लाइन। ऑस्कल्टेशन में लास्ट है सक्सेशन स्प्लैश। देखिए आपको क्या करना है, पेशेंट को शेक करना है और पेशेंट के लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट को मतलब स्टमक वाले रीजन को ऑस्कल्टेट करना है। तो अगर स्टमक में फ्लूइड या फिर कोई फूड पार्टिकल प्रेजेंट है तो आपको एक स्प्लैश मतलब वेवी साउंड सुनाई देगी। सक्सेशन स्प्लैश को सुनने के लिए आपको एपिगैस्ट्रिक रीजन में ऑस्कल्टेट करना है, उसके बाद पेशेंट को शेक करना है तो आपको एक गर्गलिंग साउंड मतलब स्प्लैश साउंड सुनाई देगी। अब इसमें यहाँ पर कैच क्या है, अगर हमारा गैस्ट्रिक आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन है तो क्या हो जाएगा, जो गैस्ट्रिक एम्प्टिंग है वो डिलेड हो जाएगी। तो अगर आपको सक्सेशन स्प्लैश सुनाई दे रहा है इवन आफ्टर सेवरल आवर्स ऑफ ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, तो ये क्या डिनोट करता है, जो पेशेंट है उसको गैस्ट्रिक आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन है या फिर पाइलोरस का ऑब्स्ट्रक्शन है। सो दिस कंप्लीट्स आवर ऑस्कल्टेशन। तो ऑस्कल्टेशन में वी हैव लिसन्ड vowel sounds, we have checked for broods, we have checked for rubs and finally we have listened succession splash. So thank you so much guys for watching the complete video. This time I have tried little bit different, so you have to tell me आपको ये वीडियो कैसी लगी in the comment section, और अगर अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करनी है। और नोट्स के रिगार्डिंग या फिर कोई क्वेरी के रिगार्डिंग आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने सारी डिटेल्स दे दी हैं। हैव अ नाइस डे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।